टीबी के बाद बार बार खांसी में खून क्यों आता है? एक पेशेंट मेरी ओपीडी में आए और बोले, डॉक्टर साहब, पिछले 3 सालों में मुझे 5 बार खांसी में खून आ चुका है। हर बार मेडिसिन ली, उससे खून रुक गया, लेकिन कुछ महीने बाद फिर वही प्रॉब्लम। अगर आपके साथ भी ऐसा होता है तो आज की वीडियो एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, क्योंकि आज हम डिटेक्टिव बनेंगे और मिलकर ढूंढेंगे कि पोस्ट टीबी पेशेंट्स में बार बार ब्लीडिंग का असली कल्प्रिट कौन है। नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर मोहन वेंकटेश पुल्ले। मैं एक थोरेसिक और लंग ट्रांसप्लांट सर्जन हूं। रोज हम टीबी के बाद होने वाली कई कॉम्प्लिकेशंस की इलाज हम करते हैं। पिछली 2 वीडियोस में हमने जाना है कि टीबी के बाद खांसी में खून क्यों आता है और कब ये इमरजेंसी होती है। आज हम जानेंगे कुछ पेशेंट्स में ब्लीडिंग बार बार वापस क्यों आता है और इसका लॉन्ग टर्म सॉल्यूशन क्या हो सकता है। सबसे पहली एक जरूरी सच, बहुत से पेशेंट सोचते हैं, डॉक्टर साहब, पिछली बार खून रुक गया था, फिर दोबारा क्यों आ गया? जवाब बहुत सिंपल है। खून रुकना और उसका असली कारण ठीक होना दोनों अलग बातें हैं। अगर असली वजह लंग्स के अंदर अभी भी मौजूद है तो ब्लीडिंग दोबारा आ सकता है। अब मिलते हैं हमारे 4 सस्पेक्ट्स पे। सस्पेक्ट नंबर 1, ब्रोंकिएक्टेसिस। टीबी के बाद कई पेशेंट्स की हवा की नलियां परमानेंटली डैमेज हो जाते हैं। इस कंडीशन को मेडिकल लैंग्वेज में ब्रोंकिएक्टेसिस कहते हैं। इन डैमेज एयरवेज में बार बार इंफेक्शन होता है और इंफेक्शन के साथ कभी कभी ब्लीडिंग भी हो सकता है। ये रिकरेंट हेमोप्टाइसिस का एक बहुत कॉमन कारण है। टीबी के बाद बार बार खांसी में खून आने का दूसरा सस्पेक्ट है एस्परजिलोमा, यानी फंगस की बॉल इन द लंग्स। टीबी के बाद लंग्स में कुछ लोगों में कैविटी रह सकती है। कभी कभी उस कैविटी में फंगस यानी फफूंदी वहां बैठ जाता है। इससे एस्परजिलोमा या फंगस बॉल कहते हैं। ये फंगस आसपास की ब्लड वेसल्स को इरिटेट कर सकता है और इसी वजह से बार बार खून आ सकता है। कई पेशेंट्स में खून आने का सबसे बड़ा रीजन यही होता है। अब टीबी के बाद खांसी में बार बार खून आने का थर्ड सस्पेक्ट है डिस्ट्रॉयड लंग। कभी कभी टीबी लंग्स के एक हिस्से को इतना नुकसान पहुंचा देता है कि वो परमानेंटली खराब हो जाता है और खत्म हो जाता है। अब सोचिए, अगर एक घर का एक कमरा बार बार सीपेज, फंगस और लीकेज का सोर्स बन जाए तो क्या हर बार सिर्फ पेंट कर देने से प्रॉब्लम सॉल्व होगी? नहीं होगी। कभी कभी उस खराब वाले हिस्से को ही रिप्लेस करना पड़ता है। डिस्ट्रॉयड लंग भी कुछ ऐसा ही होता है। ये बार बार इंफेक्शन और ब्लीडिंग का सोर्स बन सकता है। अब टीबी के बाद खांसी में बार बार ब्लीडिंग यानी खून निकलने का सस्पेक्ट नंबर 4, एबनॉर्मल ब्लड वेसल्स। टीबी के बाद लंग्स के अंदर कुछ ब्लड वेसल्स यानी खून की नली मोटी और कमजोर हो जाते हैं। ये कभी कभी अचानक फट भी सकते हैं और पेशेंट्स को खांसी के साथ इसकी वजह से खून आ सकता है। इस कंडीशन में कई बार ब्रोंकियल आर्टरी एम्बोलाइजेशन यानी BAE की जरूरत जरूर पड़ता है। टीबी के बाद खांसी में बार बार खून आने का असली कल्प्रिट कौन है? सच ये है, हर पेशेंट में कल्प्रिट अलग अलग होता है, इसीलिए हर पेशेंट का ट्रीटमेंट भी अलग होता है। किसी को मेडिसिन की जरूरत होती है, किसी को ब्रोंकियल आर्टरी यानी तार से उस ब्लड वेसल को बंद करने की प्रक्रिया यानी BAE जरूरत पड़ती है, और कुछ सेलेक्टेड पेशेंट्स में सर्जरी सबसे बेहतर और लॉन्ग टर्म ट्रीटमेंट हो सकता है। कब सोचना चाहिए सर्जरी के बारे में? ये सवाल बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हर ब्लीडिंग का ऑपरेशन की जरूरत नहीं होती, लेकिन सर्जरी पर जरूर विचार किया जा सकता है अगर ये वाला
प्रॉब्लम है तो। नंबर 1, ब्लीडिंग बार बार हो रही हो और हर कुछ महीने के बाद खांसी के दौरान ब्लीडिंग आ रही हो। नंबर 2, ब्लीडिंग का सोर्स लंग्स के एक हिस्से में सीमित हो, यानी प्रॉब्लम एक जगह पे लोकलाइज्ड हो। तीसरा, एस्परजिलोमा या डेस्ट्रॉयड लोब हो, जहां ब्लीडिंग का सोर्स एक क्लियरली आइडेंटिफाई रीजन हमें पता चला है, उसमें सर्जरी का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। नंबर 4, मेडिसिन या ब्रोंकियल आर्टरी एम्बोलाइजेशन के बाद भी ब्लीडिंग दोबारा आ रही हो, यहां सर्जरी एक लॉन्ग टर्म सॉल्यूशन प्रोवाइड कर सकता है। एक लाइन जरूर याद रखना, ब्लीडिंग को रोकना और ब्लीडिंग का सोर्स को हटा देना दोनों अलग अलग चीजें हैं। सेलेक्टेड पेशेंट्स में सर्जरी सोर्स को ही रिमूव कर देता है, इसी वजह से बार बार ब्लीडिंग का रिस्क बहुत कम हो सकता है। मैं हमेशा अपने पेशेंट से कहता हूं, हर बार खून आना एक नया प्रॉब्लम नहीं होती, कई बार वो पुरानी प्रॉब्लम का ही सिग्नल होता है। इसीलिए हर ब्लीडिंग की एपिसोड को सिर्फ मेडिसिन से दबाना नहीं, उसका कारण ढूंढना बहुत बहुत जरूरी है। अब हम बात करते हैं, अगर टीबी के बाद बार बार खांसी में खून आता है, बहुत लोगों को लगता है खून सिर्फ टीबी दोबारा होने से आ रहा है। सच ये है, ये बिल्कुल सही नहीं है। टीबी के बाद पेशेंट्स में ब्रोंकिएक्टेसिस, एस्परजिलोमा, डेस्ट्रॉयड लंग और एबनॉर्मल ब्लड वेसल्स भी बार बार ब्लीडिंग का कारण बन सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको टीबी के बाद बार बार खांसी में खून आ रहा है तो बार बार सिर्फ ब्लीडिंग रोकने की कोशिश मत कीजिए। सबसे जरूरी है यह समझने की ब्लीडिंग का सोर्स है क्या। जब असली वजह समझ में आ जाती है, तभी हम पेशेंट के लिए सबसे सही और लॉन्ग टर्म ट्रीटमेंट चुन सकते हैं। तो अगर आपको या अपने किसी को टीबी के बाद एक से ज्यादा बार खांसी में खून आ रहा है, तो कमेंट में बताएं कितनी बार ब्लीडिंग हुई और उसका ट्रीटमेंट क्या हुआ। हो सकता है आपका एक्सपीरियंस किसी और पेशेंट की मदद कर दे। अगली वीडियो में हम उस सवाल का जवाब देंगे जिससे सबसे ज्यादा पेशेंट्स डरते हैं। डॉक्टर ने बोला इसकी ऑपरेशन लगेगा, क्या सच में सर्जरी जरूरी है? कौन सा पेशेंट को सर्जरी की जरूरत पड़ती है? क्या पूरा लंग निकाला जाता है इस सर्जरी में? और सर्जरी के बाद मेरा जिंदगी कैसी रहेगी? ये सब हम अगली वीडियो में जानेंगे। मैं हूं डॉक्टर मोहन वेंकटेश पुल्ले। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।